बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। इन टुडे टॉपिक यू विल स्टडी द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज़ द शैप प्रिंसिपल एंड इट्स एप्लीकेशन। इन टुडे टॉपिक यू विल स्टडी ऑल दीज रेलिवेंट कंटेंट्स इन डिटेल। सो लेट्स स्टार्ट अवर टॉपिक। देर आर four important thing which deals the Schaff principle. First you will see the definitions of hard acid, hard base, soft acid and soft bases. So I will describe the definition of hard acid and hard base. According to Lewis concept, you are very well aware that the bases are those species which can donate the lone pair of electron. It means anything which can donate the lone pair of electron, these atoms are known as donor atom. While acids are those species which can accept these lone pair of electron, as a result they are known as the acceptor atom. So in other word, we can differentiate between acid and bases, like we can recall them. The acids are the species which can act as an acceptor atom, while bases are those species which can donate the lone pair of electron. So these are known as the donor atom. In other word, we can say that acid and bases are those species in which we can differentiate between them when we says that acids have an ability to accept the lone pair of electrons. So these are known as acceptor atom, while bases are those species which can donate the lone pair of electron. As a result, these are known as the donor atom. So before going to see the classification among these acids, that why these are known as hard acid while other are known as soft acid. So in the same way, the same trend are observed regarding with bases. Before seeing this definition, I will show you the periodic table here. Here you can see that when we move from left to right in our periodic table, according to this periodic table, you can see that the element which exists at the top right corner of the periodic table, the element which form the top member of group 3rd, 4th, 5th, 6th and 7th, these are act as a bases, while the species which can loses the electron, these are known as the acid, because these positive ion have an ability to accept the lone pair of electrons. So these are known as the acid. So we can say that the group 1st and group 2nd element mostly classified as an acid. But when we will talk about the hard and soft nature, then we can differentiate between them. The most important point we deal them, that is the sizes as well as their charge. So the top member of any group, it means that top member of any group, like here lithium, beryllium, all these elements which have small in sizes, while they possess the positive charge because they have an ability to accept the lone pair of electron. So we can say that the top member have small size. In the same way, the top member of group 5, 6, 7, these elements are the most electronegative element, highly electronegative element, and the small size make them, these element can be classified as hard bases. But when we move from top to bottom in any group, then we can say that the size of that group, that element will also increase. As a result, the softness factor will be introduced in this group. So the lower member will mostly show the soft character, while the top member will always show the hard character. So उम्मीद करती हूँ बच्चों ये बात आपको समझ आई होगी कि हमने अभी कहा कि वो मेंबर जो टॉप पर होते हैं इनका साइज छोटा होता है, और जिन एलिमेंट का साइज छोटा होता है उनके अंदर से इलेक्ट्रॉनों को पोलराइज करना आसान नहीं होता। इट मीन उनकी इलेक्ट्रॉनिक शेल को हम इतना आसानी से डिस्टर्ब नहीं कर सकते, क्योंकि न्यूक्लियस का होल्ड आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉनों पर बहुत ज़्यादा होता है। सो हम ये कहेंगे कि जो टॉप मेंबर होते हैं उनको हम क्लासिफाई करते हैं हार्ड मेंबर के तौर पर, जबकि अगर आप किसी भी ग्रुप में टॉप टू बॉटम आते हैं तो टॉप टू बॉटम आने पर क्या होगा, मोस्टली एलिमेंट का साइज क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है।
तो अब हम वापस देखते हैं अपने इस टॉपिक को कि जिसमें अभी हमने कैरेक्टरिस्टिक स्टडी कर रहे थे कि हार्ड एसिड्स जो हैं हमारे पास वो क्या होते हैं, कि ये वो स्पीशीज होती हैं जिनके केटाइन का साइज स्मॉल होता है। अभी आपको बताया कि हार्ड एसिड कहाँ होंगे, जो मोस्टली टॉप मेंबर्स होंगे किसी भी ग्रुप के, जो टॉप मेंबर लाइक ग्रुप फर्स्ट एंड ग्रुप सेकंड है। क्योंकि एसिड के बारे में जब भी आप बात करेंगे तो इनको आप कहेंगे कि ये एक्सेप्टर एटम्स होते हैं, तो लिहाजा हार्ड एसिड में जो भी ग्रुप फर्स्ट और ग्रुप सेकंड के मेंबर है वो इलेक्ट्रॉन लूज करने पर केटाइन बनाते हैं, और केटाइन सारे केटाइन नहीं बल्कि वो केटाइन जिनके साइज स्मॉल होंगे। और ये आप जानते हैं कि जो टॉप मेंबर के ग्रुप एलिमेंट होते हैं किसी भी ग्रुप के, उनका साइज क्या होता है, स्मॉल होता है। ठीक है, उसके बाद आता है कि जब आप डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट को डिस्कस करते हैं तो डिफरेंट तरह की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो पॉसिबल होती हैं। तो जो हार्ड एसिड होते हैं, दीज आर दी केटाइन्स ऑफ दी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट, एंड इट मीन्स दैट इनकी केटाइन्स की ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा होगी, तभी इनका फॉर एग्जांपल अगर आप कंपेयर करते हैं ग्रुप फर्स्ट ग्रुप सेकंड को, तो यहाँ पे आपको पता चलता है कि जब आप ग्रुप फर्स्ट और ग्रुप सेकंड के दोनों मेंबर्स को कंपेयर करें तो ग्रुप सेकंड के मेंबर में हार्डनेस का करेक्टर ग्रुप फर्स्ट के मुकाबले में ज़्यादा होगा। क्योंकि पहली बात ये कि बेरिलियम के अंदर जो है वो पॉजिटिव टू चार्ज है, और जिसके अंदर पॉजिटिव टू चार्ज है इट मीन हायर चार्ज जो है वो इस एलिमेंट को मजीद स्मॉल बनाएगा। हायर पॉजिटिव चार्ज स्मॉलर साइज, ये दोनों करेक्टरिस्टिक जो है वो किसको एट्रीब्यूट करती हैं, हमारे पास हार्ड एसिड के करेक्टर को। तो इट मीन सबसे पहले आपने ये माइंड में रखना है कि हार्ड एसिड क्या होंगे। हार्ड एसिड के लिए पहली कंडीशन क्या है कि केटाइन को स्मॉल साइज का होना चाहिए। सेकेंड इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या है जी, इनकी इनका पॉजिटिव चार्ज क्या हो, स्मॉल हो। थर्ड इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या हो कि दे डोंट पोजेस अ लार्ज नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, यानी इनके आउटर मोस्ट शेल के अंदर ज्यादा इलेक्ट्रॉनों को नहीं होना चाहिए। और फोर्थ वन प्रॉपर्टी इनकी क्या होगी कि दैट दे कैन एक्ट एज अ लो पोलराइजेबिलिटी की इनकी नेचर होगी। तो ये बात बच्चों आपको मैं बोर्ड पर समझाती हूँ कि अभी हमने क्या बात की कि फर्ज करें बच्चों हमारे पास दो तरह के आयन है, एक जो है वो हमारे पास लिथियम का आयन है और सेकंड जो है वो हमारे पास बेरिलियम का आयन है। तो अगर आप इनके अंदर देखें तो इसके अंदर एक जो है वो न्यूक्लियस होगा, इसके बाद इसके अंदर जो है वो दो शेल होंगे। इन द सेम वे इट आल्सो पोजेस दी न्यूक्लियस एज वेल एज दी टू शेल्स विल आल्सो प्रेजेंट इनसाइड देम। सो हम ये कहेंगे कि जब आप डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे लिथियम के एटम को और यहाँ पे आप डिस्कस कर रहे हैं बेरिलियम के एटम को, तो इन दोनों को अगर आप देखें तो इन दोनों के अंदर बेसिकली क्या चीज़ है कि दोनों के दोनों हार्ड है। ठीक है, लेकिन ये जो बेरिलियम आयन है इसके दूसरे शेल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन होंगे और इसके आखिरी शेल के अंदर यानी वैलेंस शेल के अंदर एक इलेक्ट्रॉन होगा। तो पहली बात जो आपने नोट की वो ये कि इनके आउटर मोस्ट शेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा नहीं होने चाहिए। ठीक है, और बेरिलियम के अंदर जो है वो आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, जस्ट टू इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो पहली बात जो हमें इन दोनों के हवाले से डील करती है कि इन दोनों के जो केटाइन बनेंगे दैट इज एल आई पॉजिटिव आयन एंड बेरिलियम पॉजिटिव टू आयन, दोनों के केसेस के अंदर क्या होगा कि इनके अंदर जो है वो एक्सेप्टर एटम है, यानी इनके अंदर एक्सेप्ट करने की एबिलिटी है क्योंकि ये पॉजिटिव आयन फॉर्म कर रहे हैं। इसके अलावा इनके साइज स्मॉल हैं और इनके ऊपर चार्ज जो है वो हाई है, लेकिन अगर आप इन दोनों का कंपेयर करेंगे तो बेरिलियम का साइज ज़्यादा स्मॉल होगा एंड इट विल आल्सो पोजेस अ ग्रेटर नंबर ऑफ पॉजिटिव चार्ज। एज ए रिजल्ट दी हार्डनेस विल आल्सो इंट्रोड्यूस इन बेरिलियम एज कम्पेयर टू लिथियम। तो बच्चों यहाँ तक उम्मीद करती हूँ ये बात समझ आई होगी आपको। और उसके अलावा आप यहाँ देखें इनके वैलेंस शेल में दो या एक इलेक्ट्रॉन है, पाँच छः या सात इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। तो जितने नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कम होंगे ये भी बात इनकी हार्डनेस फैक्टर की तरफ इंट्रोड्यूस होगी। उसके अलावा जो एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है दैट इज़ दी पोलराइजेबिलिटी। पोलराइजेबिलिटी के बारे में बच्चों आपने पढ़ा है कि आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉनों को डिस्टॉर्ट करने की सलाहियत, इट मीन अगर कोई नेगेटिव आइन इस बेरिलियम की सराउंडिंग में आएगा, फर्ज करें कि हमारे पास कोई ऐसा एटम है जो कि नेगेटिव इन नेचर है। ठीक है, अगर हमारे पास कोई नेगेटिव आइन का फैक्टर है जो कि यहाँ आ रहा है, तो ये नेगेटिव आइन क्या करेगा, ये नेगेटिव आइन इसके इलेक्ट्रॉनों को डिस्टॉर्ट कर सकता है। किसके इलेक्ट्रॉनों को जी, बेरिलियम के इलेक्ट्रॉनों को ये क्या करेगा, डिस्टॉर्ट कर सकता है। इट मीन डिस्टॉर्ट कैसे करेगा कि इन दोनों के दरमियान में, चूंकि ये भी इलेक्ट्रॉन है और ये भी इलेक्ट्रॉन है, इन दोनों के दरमियान में क्या है, नेगेटिव और नेगेटिव चार्ज है, तो ये रिपेल होगा। एज ए रिजल्ट ये एटम जो है वो सिमेट्रिकल अब नहीं रहेगा,
जिसके नतीजे में ये नेगेटिव चार्ज इधर शिफ्ट होगा और पॉजिटिव चार्ज कहाँ जाएगा, इधर, ताकि इनका आपस के दरमियान में जो इंट्रैक्शन डिवेल्प हो वो इस तरह का हो जाए, ठीक है। लेकिन बच्चों ऐसा नहीं होता, उसकी रीज़न क्या है, क्योंकि बेरिलियम का साइज इतना छोटा है कि ये जो इसका सेंटर में न्यूक्लियर पोर्शन प्रेजेंट है, ये न्यूक्लियर पोर्शन यहाँ पे क्या करेगा, ये न्यूक्लियर पोर्शन अपने आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉनों को टाइटली होल्ड करके रखता है, यानी इसके ऊपर ये अट्रैक्शन डिवेलप करता है, तो ये इसकी विसिनिटी में इतना स्ट्रांग है कि इसके ऊपर बाहर के इलेक्ट्रॉनों को डिस्टर्ब करने की सलाहियत ज़्यादा नहीं होगी। क्यों नहीं होगी, क्योंकि बेरिलियम का साइज छोटा है, ठीक है। लेकिन अगर आप बेरिलियम में टॉप टू बॉटम जाते हैं तो जो लोअर मेंबर हैं उनके अंदर न्यूक्लियस का डिस्टेंस जो है वो वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉनों से इंक्रीज हो जाएगा। अब वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉनों पर न्यूक्लियस का इतना होल्ड नहीं है, एज ए रिजल्ट जो ग्रेटर साइज के एटम होंगे उनके अंदर पोलराइज करना उन एटम को आसान होता है, जबकि जो स्मॉलर साइज के एटम होते हैं उनके अंदर पोलराइज करना आसान नहीं होता। तो उम्मीद करती हूँ ये बातें आपको समझ आई होंगी बच्चों। उसके बाद अब हम टॉपिक की जानी जाते हैं कि अभी हमने डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो स्टडी की हार्ड एसिड और सॉफ्ट एसिड्स की। तो इसके अंदर हम थर्ड वन पॉइंट देख रहे थे कि हार्ड एसिड की एक और प्रॉपर्टी ये है कि इनके अंदर वैलेंस शेल के अंदर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं होते। एंड द फोर्थ वन प्रॉपर्टी दैट इज नोन एज द इट पोजेस दी लो पोलराइजेबिलिटी, यानी इनके अंदर पोलराइजेबिलिटी की पावर लो होती है। ये तो हो गया बच्चों हार्ड एसिड। अगर हम मूव करते हैं दैट इज़ दी नेचर ऑफ सॉफ्ट एसिड की जानिब, तो हम ये कहते हैं कि जो सॉफ्ट एसिड होते हैं ये इसके बिल्कुल उलट होंगे, क्योंकि आपने अभी देखा कि इसकी प्रॉपर्टीज़ के अंदर कि ये तो थे इसके टॉप के मेंबर, लेकिन अगर आप इसी ग्रुप में नीचे की जानिब जाएँ तो यहाँ सीजियम और यहाँ बेरियम है, ठीक है। तो टॉप टू बॉटम आने पर पहली बात एटम का साइज इंक्रीज होगा, इट मीन वो एलिमेंट जिनका साइज जो है वो बड़ा हो वो एलिमेंट किसके तौर पर ऐड करेंगे, एज अ सॉफ्ट एसिड के तौर पे जो है वो एलिमेंट ऐड करेंगे। तो यहाँ पे इनके केटाइन का साइज लार्ज होगा, इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो कम होगी, यानी जीरो होगी या लो ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, ज़्यादा नहीं होगी। इनके वैलेंस शेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं, और ये जो है वो हाई पोलराइजेबिलिटी रखते हैं, क्योंकि जो ग्रेटर साइज के एटम होते हैं उनके वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉनों को डिस्टॉर्ट करना ज़्यादा आसान होता है। ये बात मैंने आपको अभी डायग्राम के तौर पर समझाई है, तो उम्मीद करती हूँ ये पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। ये तो थे बच्चों एसिड्स जो कि हार्ड एंड सॉफ्ट थे। अब हम डील करेंगे बेसिस को, ठीक है। तो बेसिस जो के बारे में आपको बताया कि ये एटम डोनर होते हैं। डोनर क्यों होते हैं, क्योंकि इनके अंदर इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट करने की एबिलिटी होती है अकॉर्डिंग टू ल्यूइस कंसेप्ट। तो डोनर एटम जो है वो इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट करते हैं, तो हार्ड और सॉफ्ट का क्राइटेरिया यहाँ पर भी होगा, और हार्ड और सॉफ्ट जो है वो यहाँ पे ज़्यादातर जो है वो ग्रुप 5, 6 और 7 के मेंबर होते हैं। तो इसकी रीज़न बच्चों क्या है, क्योंकि अगर आप इन तीनों को देखें तो इन तीनों के अंदर जो है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जो है वो फ्लोरीन है, तो फ्लोरीन का साइज सबसे छोटा है, और जितना स्मॉलेस्ट साइज होगा उतना ही ज़्यादा वो हाईली हार्डनेस की तरफ जाता है। इट मीन हार्डनेस का करेक्टर लेफ्ट टू राइट यानी ग्रुप 5 से ग्रुप 7 तक इंक्रीज करेगा, लेकिन अगर आप टॉप टू बॉटम आएंगे इन ग्रुप के अंदर तो इनके अंदर सॉफ्टनेस का करेक्टर जो है वो इंट्रोड्यूस होगा। तो इससे हमें पता चला कि जो हार्ड होंगे क्योंकि इनका साइज समाल है, तो जिनका साइज समाल होता है उनकी पोलराइजेबिलिटी लो होती है। और सेकंड फैक्टर अभी आपने देखा कि इनके अंदर जो है वो एलिमेंट हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव लाइक फ्लोरीन अगर होगा तो वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा और वो बिहेव करेगा एज अ हार्ड बेस के तौर पे। और थर्ड पॉइंट है जिसका नॉट इजीली ऑक्सीडाइज, के इनके इलेक्ट्रॉनों को ऑक्सीडाइज करना यानी इलेक्ट्रॉनों को निकालना आसान नहीं होता इनके अंदर से, ठीक है। जबकि अगर आप सॉफ्ट बेसिस की बात करेंगे तो बेसिस का करेक्टर अभी आपको बताया था कि इनके अंदर टॉप टू बॉटम आने पर एटम का साइज बढ़ेगा, जितना एटम का साइज बढ़ता है उतनी पोलराइजेबिलिटी इंक्रीज होती है। पोलराइजेबिलिटी बढ़ने से अब यहाँ देखें ग्रुप में टॉप टू बॉटम आने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू भी डिक्रीज हो जाती है, तो इट मीन कि ये जो डोनर एटम होंगे वो हाईली पोलराइजेबल होंगे, इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी और इनको ऑक्सीडाइज करना आसान होगा। तो ये बच्चों कुछ कंपैरिजन थे जो कि हार्ड और सॉफ्ट एसिड और बेसिस को डील करते हैं। ये तो हमारे पास डिफरेंट तरह की इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स थी जिसने हमारे पास क्लासिफाई किया एसिड्स को, बेसिस को, और कुछ बॉर्डर लाइन केसेस होते हैं। बॉर्डर लाइन केस में क्या होता है कि कुछ आइंस ऐसे होते हैं जो हार्ड एसिड और सॉफ्ट एसिड या सॉफ्ट बेस यानी दोनों तरह से वो एक्ट कर रहे होते हैं, तो इसलिए हम इनको ज़्यादा जो है वो क्लासिफाई नहीं कर सकते। और इसके अलावा बच्चों जो इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों ने इस टेबल में देखनी है, तो हम ये कहते हैं कि अगर आप इस आइंस को चेक करें तो ये जो ब्लू कलर की लाइन है, ठीक है, जिसमें इन आइंस को ब्लू करके लिखा गया है, ये जो है वो शो करता है कि ये एलिमेंट जो होते हैं
पीरियोडिक टेबल में ये जो ट्रांजिशन एलिमेंट हैं जिनकी 4D और 5D सीरीज के अंदर जो टेक्नीशियम, रुथीनियम, रीनियम ये सारे जो एलिमेंट हैं ये डिपेंड शो करते हैं इनके सॉफ्ट एसिड के करैक्टर को, क्योंकि आप जानते हैं इन एलिमेंट्स के अंदर ज़्यादातर पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन्स जो हैं, पॉजिटिव आइंस की फॉर्मेशन होती है, क्योंकि सारी सारी मेटल्स होती हैं और ये आपने पढ़ा हुआ है कि जितनी भी मेटल्स होती हैं उनमें इलेक्ट्रॉनों को लूज़ करने की एबिलिटी होती है, तो हर वो चीज़ जो आसानी से इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर देती है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाए उसको हम एसिड की कैटेगरी के अंदर रखते हैं। और ये कौन से एसिड होंगे? सॉफ्ट एसिड होंगे। तो इनके बारे में याद रखिएगा बच्चों के पीरियोडिक टेबल में ट्रांजिशन एलिमेंट की जो सेकेंड और थर्ड एलिमेंट की सीरीज है मोस्टली जो टेक्नीशियम से स्टार्ट होती है उन एलिमेंट के अंदर ज़्यादा सॉफ्ट एसिड का करेक्टर होता है, और जो बॉर्डर लाइन केस है उनमें ज़्यादातर ये जो इसके टॉप मेंबर जो आपको ये पर्पल कलर की जो लाइन में कुछ एलिमेंट नज़र आ रहे हैं ये सारे जो है वो बॉर्डर लाइन केस हैं, और ये जो आपको नज़र आ रहे हैं वाइट वाले मोस्टली ये हार्ड एसिड हैं, और यहाँ पे आपको ये हार्ड बेसिस के तौर पे ये जो रेड लाइन है ये इनके हार्ड बेसिस के करेक्टर को डील करती है। ठीक है, तो यहाँ पे पूरा टेबल तैयार नहीं करना बट आप थोड़ा बहुत आपको आइडिया हो कि ये किस तरह से जो है वो एक्ट करती हैं। इसके बाद बच्चों ये आपके सामने वो साइंटिस्ट है रॉल्फ जी पियर्सन, जिन्होंने सबसे पहले जो है ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल जो है वो दिया जिसको हम नाम देते हैं हार्ड एंड सॉफ्ट एसिड एंड बेस प्रिंसिपल का। इसे हम हसैब भी कह लेते हैं, शैब भी कह लेते हैं, तो मोस्टली इसको HSAB प्रिंसिपल लिखा जाता है, लेकिन सम टाइम कुछ बुक्स में आपको ये डिटेल SHAB यानी SHAB के नाम से भी मिलती है। तो इस साइंटिस्ट का ये कहना था कि जो हार्ड एसिड होते हैं जब आप उनका कम्बिनेशन चेक करेंगे तो हार्ड एसिड हमेशा प्रेफर करते हैं कंबाइन होना विद हार्ड बेस के साथ, वाइल सॉफ्ट एसिड हैज़ अ टेंडेंसी टू कंबाइन विद अ सॉफ्ट बेस। ये जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, और ये इसकी डेफिनेशन है शैब प्रिंसिपल की, जिसे हम पियर्सन प्रिंसिपल भी बोलते हैं। तो इन साइंटिस्ट ने जो है वो कुछ मज़ीद जो है वो डिटेल हमारे पास शो की। उसमें सबसे पहली बात यह है कि जो हार्ड एसिड होते हैं उनके अंदर फॉलोइंग ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस होता है फॉर बॉन्डिंग विद डोनर एटम और आइंस विद इन अ ग्रुप। तो अगर आप कम्बिनेशन की बात करेंगे तो इनके अंदर देखें एक ही ग्रुप के अंदर रहते हुए अगर आप हार्ड एसिड की बात करें या हम सॉफ्ट की नहीं, तो अभी आपको बताया कि एक ग्रुप के अंदर क्या होगा, यानी ये बात आपने अभी देखी थी कि एक ग्रुप में जो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है जिनके टॉप मेंबर होंगे वो हार्ड एसिड होंगे और जो लोअर मेंबर होंगे उनके अंदर सॉफ्टनेस का करैक्टर आएगा। ठीक है, तो फ्लोराइड के अंदर जो है वो हार्डनेस, यानी अब ये एक चीज़ के हवाले से इनको अरेंज किया गया है अकॉर्डिंग टू दियर हार्डनेस करैक्टर, कि इस पूरे ग्रुप के अंदर एक ही ग्रुप में रहते हुए ये जो नेगेटिव आइंस हैं इनमें फ्लोराइड नेगेटिव आइन मैक्सिमम जो है वो हार्ड एसिड के तौर पे बिहेव करेगा या इसकी टेंडेंसी टू मच होगी, देन क्लोराइड, देन ब्रोमाइड एंड द लीस्ट वन इज आयोडाइड। इन द सेम वे यू कैन आल्सो सी दैट ऑक्सीजन एंड सल्फर विल आल्सो एग्जिस्ट इन द सेम ग्रुप बट द हार्डनेस करैक्टर विल आल्सो एसोसिएटेड विद RO नेगेटिव आइन या R2OB, इसको हम बोल सकते हैं ये ईथर का लिंकेज है, ये सल्फर का लिंकेज है। इन द सेम वे नाइट्रोजन जो है वो ग्रुप फिफ्थ का टॉप मेंबर है और फास्फोरस भी ग्रुप फिफ्थ का मेंबर है। तो इनके अंदर भी अगर आप हार्डनेस के करैक्टर की बात करेंगे तो ये इसको हम बोलते हैं ट्राई अल्काइल अमीन। ठीक है, और ये ट्राई अल्काइल फॉस्फीन, तो इन दोनों के अंदर भी हार्डनेस करैक्टर नाइट्रोजन के लिए मैक्सिमम होगा, लेकिन वो ये कहते हैं कि ये करैक्टर टोटली ऑपोजिट हो जाता है जब आप सॉफ्ट करैक्टर की बात करेंगे, तो सॉफ्ट करैक्टर में ये आप इस ऑर्डर को बिल्कुल रिवर्स कर दें तो फिर इस तरह से जो है ये बातें जो है वो इसके हवाले से डील होंगी। अब आगे बच्चों अगर आप चलें तो हम ये कहते हैं कि ऐसा क्यों है, ये जो पियर्सन ने ये जो डेफिनेशन दी थी इस प्रिंसिपल की कि हार्ड एसिड ही क्यों कंबाइन होना पसंद करते हैं हार्ड बेस के साथ वाइल सॉफ्ट एसिड प्रेफर टू कंबाइन विद सॉफ्ट बेस, तो इसकी रीज़न क्या है, तो ऐसा क्यों होता है। तो बच्चों इस बात को अंडरस्टैंड करने के लिए अगर आप एक छोटी सी डायग्राम देखें यहाँ पे, तो आपके सामने ये दो आयनिक कंपाउंड है जिनमें एक कंपाउंड है जी सोडियम क्लोराइड का और दूसरा कंपाउंड है बच्चों आपके पास मैग्नीशियम ऑक्साइड का। तो आप जानते हैं कि जब भी पॉजिटिव और नेगेटिव आइंस डिवेलप होते हैं तो इनके दरमियान में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती है। याद रखिएगा बच्चों जितने भी आयनिक कंपाउंड होते हैं उनके दरमियान में जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती है उसको हम क्या नाम देते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन का। और ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ये ऑपोजिट आइन दैट इज पॉजिटिव एंड नेगेटिव आइन के दरमियान में डिपेंड करती है। तो अब आप यहाँ देखें बच्चों जितना इनके दरमियान में ये फासला कम होगा, अगर फर्स्ट ये दोनों आयन एक यहाँ पे चला जाए और एक यहाँ पे चला जाए तो डिस्टेंस इनके दरमियान में बढ़ जाएगा, लेकिन अगर जितना ये डिस्टेंस कम होगा इट मीन ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है वो इनके दरमियान में क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। तो यहाँ पे जो इस के हवाले से हम ये बात करते हैं कि जब भी आपने हार्ड एसिड और हार्ड बेस के कैरेक्टर को देखना है तो उनका इंट्रैक्शन आयनिक होता है, कि जब भी हार्ड एसिड
और हार्ट बेस को आप देखेंगे तो इन दोनों का इंट्रैक्शन आपस में क्या होता है जी, आयनिक होता है। उसकी रीजन क्या है कि इनके दरमियान में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है टू द इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस के। इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस क्या है, इन दोनों आयंस के दरमियान में फासला है। तो अब आप ये देखें कि जितने ये आयंस छोटे होंगे उतना इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस का जो फासला होगा वो भी इनके दरमियान में कम होगा, एंड ग्रेटर वुड बी द इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन, कॉन्सिक्वेंटली द कंपाउंड वुड बी हाईली स्टेबल। तो ये बात बच्चों आपको मैं यहाँ समझाती हूँ बोर्ड पे ताकि आपको समझ आए। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे आइंस की, के फर्ज किया कि एक आइन पॉजिटिव है और दूसरा आइन भी नेगेटिव है, ये इस तरह से है। जबकि फर्ज करें एक पॉजिटिव आइन यहाँ है और एक नेगेटिव आइन भी यहाँ है। तो यहाँ देखें जितने आइंस जो हैं जिनका साइज बिल्कुल छोटा होता है उनके दरमियान में किस चीज़ की टेंडेंसी होती है, ये पॉजिटिव आइन है ठीक है, और एक जो है वो हमारे पास नेगेटिव आइन है। इन द सेम वे ये एक और हमारे पास कैपेसिटी है जिसमें हमने पॉजिटिव और नेगेटिव आइन को लिखा। तो हम ये कहते हैं कि जितना इनके दरमियान में डिस्टेंस कम होगा, तो जितना डिस्टेंस कम होगा इनकी आपस में क्या होंगी, एक दूसरे के साथ इंट्रैक्शन जो है वो बढ़ जाएंगी, क्योंकि स्मॉलर आइन जितने ज़्यादा होते हैं उनमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन भी स्ट्रांग होती है। लेकिन अब आप यहाँ देखें कि इनका इनका जो साइज़ है वो भी बड़ा है, तो जितना साइज बड़ा होगा तो इनको आपस में अट्रैक्शन के इतने मौके नहीं मिलेंगे जितने छोटे साइज के एटम को मिलेंगे। तो जितना इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस जो है वो कम होता है, ये बात आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर एक बड़ा आयन इधर है और एक आयन इधर है तो इनके दरमियान में बच्चों अब ये क्या है, फासला जो है वो बढ़ गया है। तो जितना डिस्टेंस बढ़ता जाता है उतनी इनके दरमियान में अट्रैक्शन कम हो जाएगी, और जितना ये डिस्टेंस मिनिमम होगा उतनी ज़्यादा अट्रैक्शन बढ़ती जाती है। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि जितने भी ये जो आयनिक कंपाउंड होते हैं तो आयनिक कंपाउंड के दरमियान में अट्रैक्शन जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके हैं, इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस के। तो जितना डिस्टेंस कम उतनी अट्रैक्शन ज़्यादा, और जितना डिस्टेंस ज़्यादा उतनी अट्रैक्शन कम होगी। तो इससे हमें पता चला कि दोनों जो हैं अगर हार्ड एसिड लाइक एन ए पॉजिटिव है और इसी तरह जो एफ नेगेटिव है, फ्लोरीन ये टॉप मेंबर है तो ये हार्ड बेस के तौर पे बिहेव करता है, तो इन दोनों के जाने बनने वाला बॉन्ड आयनिक होगा और इस तरह से कंपाउंड हाईली स्टेबल होंगे। तो ये हमारे पास एक्सप्लेन करता है कि हार्ड एसिड क्यों हार्ड बेस के साथ कंबाइन होना पसंद करते हैं, उसकी रीज़न क्या है कि इनकी नेचर आयनिक होती है। लेकिन अगर ये बात आप डील करें विद सॉल्ट एसिड एंड सॉल्ट बेस के साथ तो ये इंट्रैक्शन या ये जो बात है ये इसके फिनोमिना को एक्सप्लेन नहीं करती। तो इसके लिए आप याद रखिएगा, अभी आपने देखा कि सॉफ्टनेस के लिए जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर इंट्रोड्यूस होता है दैट इज नोन एज द पोलराइजेबिलिटी। तो अगर जितने भी किसी ग्रुप के अंदर अगर आप विद इन अ ग्रुप बात करें तो विद इन अ ग्रुप के अंदर क्या होगा कि पोलराइजेशन इंक्रीज होती है। तो पोलराइजेशन क्या है, आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉनों को डिस्टॉर्ट करने की सलाहियत। तो इस तरह से जो है ये आइन सिमेट्रिकल नहीं रहते थे। तो ये बात ज़्यादा पॉसिबल किन में होती है, जिन एलिमेंट का साइज ग्रेटर होता है ठीक है। तो पोलराइजेशन जो है वो फिर सॉफ्टनेस के कैरेक्टर को डील करती है। तो याद रखिएगा जब भी पोलराइजेशन हो तो इससे कोवलेंट बॉन्ड की जनरेशन होती है, जबकि अगर आप हार्ड एसिड और हार्ड बेस की बात करेंगे तो इसके अंदर प्रीडोमिनेटली जो इंट्रैक्शन होता है दैट इज नोन एज द आयनिक। तो बच्चों सॉफ्ट एसिड और सॉल्ट बेस में अभी हमें क्या पता चला कि जितने लार्ज साइज के एटम होते हैं उनमें सॉफ्टनेस का करेक्टर इंट्रोड्यूस होता है और इसकी वजह से इनके दरमियान की जो इंट्रैक्शन होगी दैट इज नोन एज द कोवेलेंट। तो जो अगर आप फर्दर देखें बच्चों तो यहाँ पे आपने नोट किया था कि यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6 ये जो एलिमेंट है रूथीनियम, ऑस्मियम, रोडियम, इरिडियम, यानी इन एलिमेंट के अंदर ज़्यादा सॉफ्टनेस का करेक्टर है, क्योंकि इनके अंदर डी जो इलेक्ट्रॉन है वो D6 से लेके D10 तक की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन में आ रहा है। तो ये बात यहाँ पे ही इस हवाले से लिखी गई है कि वो एलिमेंट जिनके अंदर सॉफ्ट एसिड हैं जो कि ट्रांजिशन एलिमेंट की यहाँ पे बात हो रही है, और जिनके अंदर डी के अंदर 6 से लेके 10 तक के इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं वो भी सॉफ्ट एसिड की कैटेगरी में आते हैं। और उसकी रीज़न क्या है कि उनकी पोलराइजेशन बहुत आसान है, और आपको एक दफ़ा मैंने बताया था बच्चों क्लास में कि जो पोलराइजेशन है इट ऑलवेज लीड टू दी फॉर्मेशन ऑफ कोवेलेंट बॉन्डिंग बिटवीन देम एंड दिस सॉफ्ट बेसिस आर आल्सो इजीली पोलराइजेबल। तो इसलिए हमें ये पता चला कि जब भी आप हार्ड और हार्ड की बात करेंगे तो इसमें कौन सी इंट्रैक्शन मैक्सिमम होती है दैट इज नोन एज द आयनिक, जबकि सॉफ्ट और सॉफ्ट में कौन सी इंट्रैक्शन मैक्सिमम होती है दैट इज नोन एज द कोवेलेंट ठीक है।
तो इससे मैं बतला कि हार्ड एसिड और हार्ड बेस आसानी से पोलराइज नहीं होते और उनकी इंटरेक्शन को हम आयनिक का नाम देंगे, जबकि सॉफ्ट एसिड और सॉफ्ट बेस के लिए हम क्या टर्म इस्तेमाल करेंगे, पोलराइजेबल। और पोलराइजेबल की जो टर्म है वो हमें किसकी तरफ लेकर जाती है, कोवलेंट करेक्टर की तरफ लेकर जाती है। अब जो हमारा नेक्स्ट वन प्रिंसिपल स्टार्ट होता है और इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट होती है ये शैप प्रिंसिपल की, एंड इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बच्चों इसको अच्छी तरह से इस चैप्टर को तैयार कीजिएगा, ये मैक्सिमम एग्जाम के अंदर रिपीट भी होता है, तो आप लोगों को ये अच्छे से तैयार करना है। इसके अंदर देखिए अगर हम बात करें तो हम ये कहते हैं कि इसके अंदर फर्स्ट वन प्रॉपर्टी है दैट इज नोन एज द स्टेबिलिटी ऑफ अ कम्प्लेक्स। तो कोई भी कम्प्लेक्स स्ट्रांग होगा कब, जब सॉफ्ट और सॉफ्ट मिलते हैं और जब हार्ड और हार्ड मिलते हैं। तो अगर आप यहाँ देखें तो हम ये कहते हैं कि जो सिल्वर आयन है ये जो है वो सॉफ्ट एसिड है, वाइल आयोडाइड भी सॉफ्ट बेस है, तो इनका बनने वाला बॉन्ड स्टेबल होगा। लेकिन अगर आप यही इंट्रेक्शन सिल्वर और फ्लोरीन की देखें तो इनका ये जो कंपाउंड होगा दैट इज सिल्वर फ्लोराइड, वो अनस्टेबल होगा। उसकी रीजन क्या है कि जो सिल्वर आयन है वो तो सॉफ्ट एसिड है, बट फ्लोराइड आयन इज नॉट अ सॉफ्ट बेस, वाइल इट कैन एक्ट एज अ हार्ड बेस, सो इट इज अनस्टेबल। सो शैप प्रिंसिपल इसकी फॉर्मेशन को बखूबी एक्सप्लेन करता है। इन द सेकंड एप्लीकेशन की अगर आप बात करें तो इसके जरिए हम किसी भी रिएक्शन के वे को जो है वो डिस्कस कर सकते हैं कि आया ये रिएक्शन होगा या नहीं होगा। फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ एग्जांपल देखें दैट इज लिथियम आयोडाइड, तो यहाँ लिथियम जो है वो हार्ड एसिड है और आयोडाइड जो है वो सॉफ्ट बेस है, जबकि फ्लोराइड आयन क्या है ये जो है वो एक्ट करेगा एज अ हार्ड बेस के तौर पे। तो फेवरेबल कॉम्बिनेशन क्या है कि अगर हार्ड और हार्ड की फॉर्मेशन हो, यहाँ हार्ड और सॉफ्ट बना हुआ है तो ये अनस्टेबल होगा। जैसे ही इसके अंदर आप ये डालेंगे इसको हार्ड कॉम्बिनेशन मिल रहा है तो ये रिएक्शन डायरेक्टली प्रोसीड होगा इन अ फॉरवर्ड डायरेक्शन में, इट मीन ये रिएक्शन आसानी से बनेगा, इनके दरमियान में हार्ड और हार्ड की इंट्रैक्शन होगी। और यहाँ पे बच्चों आपने सीजियम लिखना है, यहाँ आई थिंक लिखते हुए कुछ गड़बड़ हो गई थी, तो सीजियम जो है वो आयन एक्ट करेगा एज अ सॉफ्ट के तौर पे, वाइल क्लोराइड आयन विल एक्ट एज अ हार्ड के तौर पे, तो ये फौरन से रिएक्शन डिस्प्लेस होगा और ये फेवरेबल कॉम्बिनेशन फॉर्म होंगे और इस तरह से रिएक्शन जो है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में प्रोसीड होगा। इट मीन शैप प्रिंसिपल के जरिए आप किसी भी रिएक्शन के कोर्स को स्टडी कर सकते हैं। इसके बाद बच्चों थर्ड वन एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन एप्लीकेशन ऑफ शैप प्रिंसिपल दैट इज नोन एज द सिम्बायोसिस। सिम्बायोसिस क्या होती है, ये इसकी डेफिनेशन है सबसे पहले कि जो सॉफ्ट लिगेंड होते हैं दे हैव अ टेंडेंसी टू कंबाइन विद अ मेटल आयन ऑलरेडी हैविंग अ सॉफ्ट लिगेंड, एंड अ हार्ड लिगेंड हैव अ टेंडेंसी टू कंबाइन विद अ मेटल आयन ऑलरेडी हैव अ हार्ड लिगेंड, एंड दिस टेंडेंसी इज नोन एज अ सिम्बायोसिस। अब हम ऐसे क्यों कह रहे हैं, ये फिनोमिना के बारे में याद रखिएगा। इस फिनोमिना को जो सिम्बायोसिस का है इसको सबसे पहले जिस साइंटिस्ट ने एक्सप्लेन किया उनका नेम था जी जॉर्जेंसन, और इन्होंने 1964 में जो है वो इस फिनोमिना को सजेस्ट किया। और आपकी बुक में बच्चे बहुत सारी एग्जाम्पल है लेकिन मैंने ये एग्जाम्पल कंबाइन कर ली है, तो आप ये एक करना चाहें तो ये भी ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे Bf3H- आयन कंबाइन हो रहा है जी Bh4F- आयन से, और इससे Bf4- एंड Bh4- की फॉर्मेशन हो रही है। तो अब यहाँ पे वो ये बता रहे हैं कि जो ये Bf3 है ये एक्ट करेगा एज अ हार्ड एसिड के तौर पे, जो कि फौरन से कंबाइन होगा विद F- आयन, यानी इस F- आयन से। ये देखें Bf3 क्या है, यहाँ पे हार्ड एसिड है और F- क्या है, हार्ड बेस है, तो हार्ड एसिड हार्ड बेस से कंबाइन हो रहा है तो रिएक्शन फौरन से फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। तो ये आपको बता रहे हैं कि जो सॉफ्ट लिगेंड होते हैं, और अच्छा यहाँ पहले आगे भी देख लें, उसके बाद यहाँ पे जो Bh3 है ये एक्ट करता है, इस इक्वेशन को बच्चों आप लोगों ने ठीक करना है, ये इक्वेशन Bh3 है। ठीक है, तो ये Bh3 जो है वो ऐड करेगा एज अ सॉफ्ट एसिड के तौर पे, और ये प्रेफर करेगा ज्वाइन करना अपने आप को सॉफ्ट बेस लाइक H- आयन के साथ। इस तरह से इन सॉफ्ट और सॉफ्ट का कम्बिनेशन होगा और हार्ड का कम्बिनेशन होगा। तो इससे ये पता चला कि ये फिनोमिना सिम्बायोसिस किस तरह से है कि यहाँ अगर आप देखें तो ये सॉफ्ट लिगेंड थे, लाइक Ba3 सॉफ्ट लिगेंड था, इसके अंदर टेंडेंसी है किसी भी मेटल आयन के साथ कंबाइन होने की, जिसके पास क्या मौजूद है जी सॉफ्ट लिगेंड मौजूद है लाइक H- आयन। इसी तरह ये हार्ड क्या है, आपके पास एक हार्ड लिगेंट है, सॉरी F- आयन जो है वो एक हार्ड लिगेंट है, और ये जो है वो किसी भी मेटल आयन के साथ एसोसिएट हो सकता है जिसके पास ऐसा ही हार्ड लिगेंट मौजूद हो। तो इट मीन हार्ड का हार्ड से और सॉफ्ट का सॉफ्ट से मिलने की एबिलिटी क्या कहलाती है, सिम्बायोसिस। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों ये पॉइंट आपको समझ आया होगा। उसके बाद पहले आप देखेंगे नेक्स्ट दैट इज नोन एज द एम्बीडेंटेट लिगेंट। ये लिगेंट वैसे आपने केमिस्ट्री ऑफ डी ब्लॉक एलिमेंट के चैप्टर में डिटेल में स्टडी किया है, बट आपको मैं बताती चलूं कि एम्बीडेंटेट लिगेंड वो लिगेंड होते हैं जिनके अंदर मेटल के साथ कंबाइन होने की एबिलिटी होती है विद एनी टू डोनर एटम।
इट मीन इसकी एग्जाम्पल आपके पास एक थायोसाइनेट आइन है, दैट इज एस सी एन नेगेटिव आइन। ये इसके अंदर इंट्रैक्शन किसी भी मेटल के साथ दो तरह से हो सकती है, आया विद सल्फर के साथ या सेकेंड वन विद नाइट्रोजन के साथ। तो इट मीन अगर तो वो सल्फर के साथ होगी तो आप जानते हैं कि नाइट्रोजन और सल्फर में अगर आप देखें तो नाइट्रोजन जो है वो टॉप मेंबर है तो ये हार्ट के तौर पे बिहेव करेगा, जबकि सल्फर जो है वो ग्रुप सिक्स में ऑक्सीजन के नीचे एग्जिस्ट करता है तो इसका साइज ग्रेटर है तो ये बिहेव करेगा एज अ सॉफ्ट एटम के तौर पर। तो इंट्रैक्शन नाइट्रोजन से भी हो सकती है, सल्फर से भी हो सकती है। तो अब ये डिपेंड करता है आने वाली मेटल कौन सी है। अगर तो मेटल आपकी हार्ड है तो उसके लिए आपके पास नाइट्रोजन की साइड से बॉन्डिंग होगी, और अगर आने वाली मेटल सॉफ्ट है तो उसके लिए बॉन्डिंग कहाँ से होगी जी, सल्फर की साइड से होगी। तो ये बताना आपको मकसूद था कि आपको ये बात समझ आए, जैसे यहाँ एग्जाम्पल आपको दी गई कि सल्फर, ये देखें ये आपके पास लिगेंट है सॉफ्ट लिगेंट, और यहाँ पे गोल्ड की मेटल आ रही है। गोल्ड की मेटल बच्चे सॉफ्ट मेटल होती है, तो सॉफ्ट मेटल सॉफ्ट साइड के साथ ही कंबाइन होगी। लेकिन अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ पे आयरन की मेटल है, आयरन की मेटल बिहेव करती है एज अ हार्ड एसिड के तौर पे, तो ये नाइट्रोजन जो कि हार्ड बेस है इसके साथ कंबाइन होगी और इस तरह से इसके अंदर फॉर्मेशन हो जाएगी। तो इट मीन जो हमारे पास चार प्रिंसिपल है ये एक्सप्लेन कर सकता है कोऑर्डिनेशन इन द कम्प्लेक्सेस ऑफ एम्बीडेंटेट लिगेंड। तो यहाँ पे आपको कुछ एग्जांपल दी गई कि जो एसिड के टाइन होते हैं लाइक कोबाल्ट है, निकल है, कॉपर है एंड जिंक है, इन चारों एलिमेंट के अंदर कम्बिनेशन की एबिलिटी जो एम्बीडेंटेड लिगेंड है जिसमें थायोसाइनेट की अभी हम बात कर रहे थे, तो इनके अंदर बॉन्डिंग की साइड से होगी, नाइट्रोजन से होगी। उसकी रीज़न क्या है कि अगर आप इसका ये टेबल देखें पीरियोडिक टेबल, तो यहाँ आप नोट करें कि आयरन, कोबाल्ट, निकल, कॉपर, जिंक, यहाँ वैसे इन्होंने इसको बॉर्डर लाइन में लगाया हुआ है, लेकिन अगर इसको आइंस की फॉर्म में अगर आप देखेंगे तो फिर इनकी नेचर हार्ड एसिड के तौर पर हो जाती है। ठीक है, तो ये नीचे वाली जितनी भी मेटल है वो सारी की सारी सॉफ्ट मेटल्स हैं। तो यहाँ पे हमें अंदाजा हुआ कि जितनी भी ये मेटल्स हैं ये सारी हार्ड एसिड के तौर पर बिहेव कर रही हैं, तो जब ये इस एम्बीडेंटेड लिगेंड के साथ कंबाइन होंगी, तो अभी आपको बताया कि नाइट्रोजन का साइड इसके अंदर टॉप मेंबर है तो ये हार्ड एसिड की हार्ड बेस के तौर पर बिहेव करेगा, तो इसके साथ इसकी मैक्सिमम एबिलिटी होगी। लेकिन अगर आप इसको सल्फर की साइड से एक्सचेंज करते हैं तो ये जितनी भी मेटल्स हैं इनके साथ कम्बिनेशन सल्फर एटम के साथ फॉर्म होगा, तो जो हार्ड एसिड हैं वो प्रेफर करेंगी कोबाल्ट, निकल, कॉपर, जिंक के साथ। जब बॉन्डिंग होगी तो इसमें इस एम्बीडेंटेड लिगेंड की कौन सी साइड यूटिलाइज होगी, दैट इज योर नाइट्रोजन साइड। लेकिन अगर आप रोडियम, इरिडियम और प्लेडियम की बात करें तो ये तीनों की तीनों मेटल्स क्या हैं जी, सॉफ्ट मेटल हैं, और सॉफ्ट मेटल में बॉन्डिंग किससे होगी, इस एम्बीडेंटेड लिगेंड की सॉफ्ट साइड से, दैट इज योर मेटल सल्फर साइनाइड के साथ होगी। और इस तरह से हम इनकी बॉन्डिंग को एक्सप्लेन कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू शैप प्रिंसिपल। इसके बाद बच्चों नंबर 5 एप्लीकेशन आती है, दैट इज क्लासिफिकेशन ऑफ हार्ड एंड सॉफ्ट एसिड। तो अगर आप इसको देखें तो हम ये कहते हैं कि यहाँ पे हमने ये जानना है कि आया जो हमारे पास ये जो बी है, बी स्टैंड फॉर बेस। अब ये बेस जो है वो दो तरह की हो सकती है, अब ये बेस हार्ड भी हो सकती है और सॉफ्ट भी हो सकती है। तो आप एक रिएक्शन कैरी आउट करवाना चाह रहे हैं, दैट इज CH3Hg पॉजिटिव। इसके बारे में याद रखिएगा कि ये एक ऐसा कंपाउंड है जो कि बिहेव करेगा ये आयन एज अ सॉफ्ट एसिड के तौर पे। अब हम इस बेस को देखेंगे, अगर तो ये रिएक्शन आगे जा रहा है तो इससे कम्बिनेशन ये बी जो है वो इसके साथ कंबाइन होगा और एच पॉजिटिव आयन हार्ड एसिड के तौर पर निकल जाएगा। ठीक है, अब अगर आप फर्ज करें कि ये बेस जो है वो सॉफ्ट है, इट मीन ये दोनों आपस में सॉफ्ट एसिड थे, तो ये सॉफ्ट एसिड जो है वो इस बेस के साथ कंबाइन हो रहा है, और अगर ये आने वाली बेस सॉफ्ट है तो फिर तो ये रिएक्शन डायरेक्टली फॉरवर्ड डायरेक्शन में प्रोसीड होगा, क्योंकि ये रिएक्शन फेवर कर रहा है सॉफ्ट और सॉफ्ट के कॉम्बिनेशन को। अब हम यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं कि हमने इस बेस को रिप्लेस किया वाकई किसी सॉफ्ट बेस से। जैसे यहाँ देखें आप इस पीरियोडिक टेबल में, तो पीरियोडिक टेबल में आपको इसलिए बार बार दिखा रही हूँ कि बहुत से बच्चों को ये एग्जांपल याद नहीं होती कि ग्रुप सिक्स के अंदर टॉप मेंबर ऑक्सीजन है जी और बिलो मेंबर सल्फर है। तो सल्फर का साइज ऑक्सीजन से कंपैरेटिवली क्या होगा, ग्रेटर होगा, और जिस एलिमेंट का साइज ग्रेटर होगा वो बिहेव करेगा एज अ सॉफ्ट बेस, वाइल टॉप मेंबर विल बिहेव एज अ हार्ड बेस। तो यहाँ पे हमें पता चला कि जैसे ही आपने देखा कि जैसे ही सॉफ्ट बेस आती है और उसकी एग्जाम्पल है R2SH, ये H पॉजिटिव आयन यही वाला है, बट आपने बेस को रिप्लेस किया वाकई किसी सॉफ्ट बेस से, दैट इज R2S। तो ये CH3Hg पॉजिटिव क्या है बच्चों, सॉफ्ट एसिड है, तो ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे और सॉफ्ट एसिड और सॉफ्ट बेस कंबाइन होंगे, तो ये रिएक्शन आपका किस डायरेक्शन प्रोसीड होगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। लेकिन इसके बरक्स अगर आप इस रिएक्शन को रिवर्स कर लें, यानी आप कैसे रिवर्स कर लें कि आप इस बेस को कौन सा इस्तेमाल कर लें, दैट इज योर हार्ड बेस। तो जैसे ही आप इस हार्ड बेस को इस्तेमाल करते हैं तो, और
यहाँ पे ये वही चीज है। तो ये रिएक्शन आगे जब जाएगा तो यहाँ सॉफ्ट और हॉट की कम्बिनेशन होगी और यहाँ हार्ड एसिड बनेगा। लेकिन अब ये देखें, ये डायरेक्शन सही नहीं है क्योंकि सॉफ्ट और हार्ड का कम्बिनेशन है, जबकि यहाँ हार्ड एसिड और हार्ड बेस आपस में कंबाइन हुए हुए हैं। तो इसलिए रिएक्शन अब किस डायरेक्शन में जाएगा जी, बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो इससे हमें पता चला कि अगर आपने इस्तेमाल किया यहाँ पे ऐसी बेस को जो कि आपके पास वाकई सॉफ्ट बेस है, तो रिएक्शन आपका फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। लेकिन अगर आपने यहाँ पे हार्ड बेस को इस्तेमाल किया तो फिर रिएक्शन आपका लेफ्ट साइड की डायरेक्शन में फेवरेबल होगा। तो इस तरह से आप क्लासिफाई कर सकते हैं कि जो आपकी बेस है वो आया सॉफ्ट है या हार्ड है, और उससे आप ये बता सकते हैं कि रिएक्शन आपका फॉरवर्ड डायरेक्शन में प्रोसीड होगा या फिर रिवर्स डायरेक्शन में। उसके बाद बच्चों आपके पास एक और एप्लीकेशन आती है इसकी, दैट इज पॉइजनिंग ऑफ मेटल कैटलिस्ट। ये एप्लीकेशन नंबर 6 है जी हमारी, और यहाँ जो मेटल है दैट इज निकल, प्लेडियम, प्लेटिनम, क्रोमियम, मोलेब्डिनम। ये सारी की सारी मेटल्स क्या होती हैं जी, सॉफ्ट एसिड होती हैं। और इन मेटल्स के बारे में याद रखिएगा बच्चों, ये सारी मेटल्स आसानी के साथ पॉइजन्ड हो जाती हैं। किन के जरिए? उन सब्सटेंस के जरिए लाइक कार्बन मोनोक्साइड, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अनसेचुरेटेड होते हैं जिनमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, ऑलिफिन्स बोलते हैं अल्कीन्स को, एरीन्स जो हैं वो बेंजीन के कंपाउंड होते हैं, डाइन्स ऐसे कंपाउंड होते हैं जिनमें डबल बॉन्ड हो, अल्काइन्स जो हैं जिनमें ट्रिपल बॉन्ड हो, फास्फोरस और आर्सेनिक। अब ये सारे कंपाउंड को बताने का क्या मकसद है? ये सारे कंपाउंड वो कंपाउंड है जो कि बिहेव करेंगे एज अ सॉफ्ट बेस। तो हम ये कहते हैं ना कि ये मेटल को मेटल पॉइजन्ड हो जाती है मेटल कैटलिस्ट के जरिए, तो उसकी रीजन क्या होती है कि ये सारी मेटल जो है वो बिहेव करती हैं एज अ सॉफ्ट एसिड के तौर पे। तो ये जो लिगेंड्स हैं हमारे पास जिनमें कार्बन मोनोक्साइड है या जो अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, ये सारे के सारे बिहेव करते हैं एज अ सॉफ्ट बेस के तौर पे, तो इनकी कम्बिनेशन आसान हो जाता है। यही वजह है कार्बन मोनोक्साइड जो है वो इसे दम घुटने से मौत वाकई हो जाती है सर्दियों के अंदर अगर आप इसको जो है वो यूज़ करें। उसकी भी क्या रीज़न है कि ये जो आयरन मेटल है वो भी बिहेव करती है एज अ सॉफ्ट एसिड के तौर पे। तो आयरन आयन जब कंबाइन होगा कार्बन मोनोक्साइड से तो भी इनके जरिए पॉइजनिंग इन कैटलिस्ट की हो जाती है। तो इस तरह से ये मेटल जो है, अगर इसकी आप बात कर रहे हैं पॉइजनिंग की, तो ये मेटल कैटलिस्ट जो इन मेटल के अंदर एक्टिव साइट्स प्रेजेंट होती हैं उनके ऊपर आ जाके ये एड्जॉर्ब हो जाएंगी और उनकी एक्टिव साइट को ब्लॉक कर देंगी इस तरह। जबकि जो सॉफ्ट एसिड कैटलिस्ट होते हैं वो हार्ड बेसिस के साथ या जिन लिगेंड में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फ्लोरिन प्रेजेंट हो उनके साथ ये डिस्टर्ब नहीं होते। तो इसलिए जब भी इन मेटल कैटलिस्ट को इस्तेमाल करना हो तो इसके लिए हम कोशिश ये करते हैं कि ऐसे लिगेंड इस्तेमाल करें जो कि हमारे पास हार्ड हो, ताकि वो उसकी एक्टिव साइट को जाके ब्लॉक ना करें और रिएक्शन हमारा सही तरीके से प्रोसीड रहे। उसके बाद बच्चों अल्लाह पाक ने जो हमारी ज़मीन के अंदर डिफरेंट तरह की मिनरल्स और ओर्स जो हैं वो डेवलप की हैं, दैट इज़ द मिनरल्स हैं जिसको हम नमकियात या मादनियात का नाम देते हैं। तो जब इनकी हम स्टडी करते हैं तो पता ही चलता है कि जितनी भी मादनियात होती हैं उनकी दो शक्लें होती हैं। एक शक्ल होती है बच्चों सल्फाइड, यानी ज़्यादातर आपको ये जो मेटल के केटाइन्स होते हैं या तो वो सल्फाइड की शक्ल में मिलते हैं या फिर वो ऑक्साइड की शक्ल में मिलते हैं, कार्बोनेट्स की शक्ल में या हेलाइट के तौर पर। अब कहते हैं कि शैप प्रिंसिपल भी अगेन हमारी मदद करता है इनको अंडरस्टैंड करने में। और इसकी एग्जांपल क्या है जी, कि जो हार्ड एसिड के केटाइन्स हैं लाइक मैग्नीशियम आयन है, कैल्शियम आयन है, मैगनीज है, एलुमिनियम है, आयरन पॉजिटिव 3, क्रोमियम पॉजिटिव 3, ये सारे आयन जो है वो हार्ड एसिड के तौर पर बिहेव कर रहे हैं। तो जितनी भी हार्ड एसिड हैं, तो याद रखिएगा हार्ड एसिड का हार्ड बेस के साथ कम्बिनेशन फेवरेबल होगा। तो ऑक्सीजन की अगर आप बात करें तो ऑक्सीजन जो है वो ग्रुप 6 का टॉप मेंबर है। तो ये जितनी भी मेटल हैं ये एग्जिस्ट करेंगी इन द फॉर्म ऑफ देयर ऑक्साइड, क्योंकि हार्ड एसिड का हार्ड बेस कम्बिनेशन है। तो इस तरह से या तो ये ऑक्साइड की फॉर्म में एग्जिस्ट करती हैं या कार्बोनेट्स की फॉर्म में या हेलाइड्स की फॉर्म में। अब कार्बन जो है वो ग्रुप 4 का टॉप मेंबर है, ग्रुप 7 के टॉप मेंबर में जी एफ नेगेटिव है। तो ये सारी मेटल के या तो हेलाइड मिलते हैं, कार्बोनेट मिलते हैं या ऑक्साइड मिलते हैं। तो इसकी रीज़न क्या है जी, कि इसमें ये हार्ड एसिड इन हार्ड बेसिस के साथ कंबाइन हो रहा है, क्योंकि ऑक्साइड आयन, कार्बोनेट आयन और हेलाइड में मोस्टली जो फ्लोराइड आयन है ये सारी की सारी हार्ड बेसिस हैं। लेकिन अगर बच्चों आप बात करें सॉफ्ट मेटल आयन की, जिसमें आपको बताया कि जो मोस्टली लोअर मेंबर हैं ग्रुप सेकंड ट्रांजिशन एलिमेंट की सेकंड और थर्ड सीरीज जो होती है, जिनमें आपके पास लेड, मरकरी, प्लाडियम, ये सारे के सारे जो हैं ये आइंस सल्फाइड के तौर पे एग्जिस्ट करते हैं, उसकी रीज़न क्या है? अब यहाँ देखें कुछ बच्चों के माइंड में ये आएगा कि यहाँ पे देखें ये जिनकी ऑक्सीजन स्टेट लोअर होती है, अब इनमें कुछ की ऑक्सीजन स्टेट हायर है तो वो जो है वो हार्ड है, और जिनकी ऑक्सीजन स्टेट लोअर है वो क्या है जी, सॉफ्ट है। तो जो सॉफ्ट मेटल के केटाइन्स होते हैं वो किसके साथ कंबाइन होना पसंद करेंगे? अपने ही सॉफ्ट मेंबर्स के साथ, लाइक सल्फाइड के साथ, क्योंकि सल्फाइड जो है वो
ग्रुप सिक्स में जो है वो नीचे एग्जिस्ट करता है इन द फॉर्म ऑफ सल्फर, यानी अगर आप ग्रुप सिक्स को देखें तो ये ऑक्सीजन है और ये क्या है आपके पास दी सल्फर है। तो जितने भी इस तरह के मेंबर्स होते हैं तो अगर आप इनको देखें तो ये जितने भी हमारे पास सॉफ्ट मेटल के केटाइन होते हैं ये एग्जिस्ट करेंगे इन द फॉर्म ऑफ सल्फाइड आयन और ये इसके साथ कंबाइन हो जाते हैं, जबकि जो बॉर्डर लाइन केसेस होते हैं उनके पास सल्फाइड और ऑक्साइड या कार्बोनेट या हेलाइड इन सब के साथ कंबाइन होने की एबिलिटी होती है। तो लिहाजा हम बॉर्डर लाइन केस की बात नहीं कर रहे थे, हम अभी पहले जनरल बात की, पहले हमने हार्ड एसिड और हार्ड बेस की, फिर उसके बाद हमने डील किया सॉफ्ट एसिड और सॉफ्ट बेस का, और फिर बॉर्डर लाइन में भी आपने डिफरेंट तरह के केसेस को डिटेल से स्टडी किया। तो बच्चों उम्मीद करती हूँ आज का टॉपिक आपको इंटरेस्टिंग भी लगा होगा और आपको समझ भी इसकी सही से आई होगी अगर आपने लेक्चर प्रॉपरली लिया है। तो आज के हवाले से आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है तो मोस्ट वेलकम बच्चों, आप पूछ सकते हैं। ओके डियर स्टूडेंट, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।